रात की ड्राइव का फील ही कुछ अलग होता है ना। देखो ये हाईवे कितनी शानदार लग रही है, बिल्कुल लाइट से भरी हुई। यहाँ कितनी सारी गाड़ियाँ आती जाती रहती हैं। हर मोड़ पे नया नजारा मिलता है और हाईवे के साइंस भी दिखते रहते हैं। और अब आने वाला है हमारा टोल प्लाजा। यहाँ तो काफी भीड़ है टोल प्लाजा पे। फाइनली टोल क्रॉस कर लिया मैंने। ये नाइट ड्राइव कितनी रिफ्रेशिंग होती है ना?